7.8, 7.5 एंड 6.0 ये किसी बच्चे के एग्जाम का सीजीपीए नहीं है, ये टर्की के अर्थक्वेक का मेजरमेंट है जो कि रिकॉर्ड किया गया है। अब मानोगे नहीं कि सिर्फ 12 घंटे में 40 से भी ज्यादा अर्थक्वेक आए और ये इतना डिस्ट्रक्टिव है कि टर्की और सीरिया को मिलाकर 40,000 से भी ज्यादा लोगों की डेथ हो चुकी है। बट ये अर्थक्वेक आने का रीजन क्या है, चलो आओ मैं समझाता हूँ। एक्चुअली अर्थ के आउटर लेयर में बहुत सारी टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं जिनकी मूवमेंट की वजह से अर्थक्वेक क्रिएट होता है। ये रीजन 3 टेक्टोनिक प्लेट्स के बीच में लाई करता है, जिसकी वजह से यहाँ पर अर्थक्वेक आने के चांसेस बहुत ज्यादा हाई रहते हैं। अगर एक्सपर्ट्स की माने तो जो अरेबियन प्लेट है वो यूरोप की तरफ मूव हो रही थी, जिसकी वजह से जो एनाटोलियन प्लेट है जिस पे टर्की लाई करता है वो वेस्ट की तरफ मूव हो रहा था और इन प्लेट्स की मूवमेंट की वजह से इनकी बाउंड्रीज पर काफी प्रेशर क्रिएट हो रहा था और जब ये प्रेशर सडनली रिलीज हुआ तो वहाँ पर अर्थक्वेक आ गया। अब टर्की और सीरिया का डेथ टोल इतना हाई है क्योंकि वहाँ की जो बिल्डिंग्स है वो अर्थक्वेक फ्री नहीं है और वहाँ की पॉपुलेशन बहुत हाई है।